अब पाकिस्तान के अंदर उम्र के इस्लाम लाने का यह वाक्य पता क्यों नहीं लिखा जाता क्योंकि पाकिस्तान की नफसियात में ये जब शराब लिखा जाएगा ना तो वो कहेंगे कि नहीं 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 ये ना कर देना ये ना कर देना अवाम शराब पे तुल जाएगी इन इन लोकल यू नो शुदा कन्वर्टेड मुसलमानों की नफसियात काम ही ऐसे करती है आपसे क्वेश्चन ये है कि मतलब हम पाक को कुरान से रिलेटेड ही है आ, मतलब जिस तरह हम पाक को पढ़ते हैं और आ, मतलब जिस तरह उमर फरुख रजील थे तो वो मतलब पहले जी। अनु सॉरी सॉरी तो वो पहले दीन पर नहीं थे बट जब जैसे उन्होंने कुरान पाक को सुना तो वो उनके दिल पे बहुत मतलब वो उस उस, उस याद सुनते ही उनके वो दिल पर कुरान पाक उतर गया और वो इतने मतलब उन्होंने फिर उसके बाद दीन के लिए कितना ज़्यादा काम किया और मतलब क्या मतलब उनको उस वजह से याद किया जाता है और उनकी हर हर चीज़ को तो हम लोग जिस तरह कुरान पाक को पढ़ रहे हैं समझ भी रहे हैं और मतलब जिस तरह मैं अगर कुरान पाक को पढ़ रही हूँ तो मैं रियलाइज़ करी कि मेरे दिल पर उस तरह कुरान पाक क्यों नहीं उतर रहा जिस तरह सहाबा थे वो सुनते थे तो वो उनके दिल पर उतर जाता था तो मैं क्यों, मेरे दिल पे उतरा तरह नहीं उतरा हालांकि मैं कुरान पाक की तफसीर भी पढ़ रही हूँ और सब कुछ भी तो मुझे पाक से उस तरह मोहब्बत क्यों नहीं हो रही या मुझे वो क्यों नहीं मेरे दिल पर उतर रहा और बात बताता हूँ आपने सीरा पढ़ लिया पूरी नहीं सर मैं अभी इंशाल्लाह स्टार्ट करूंगी अभी मैंने आपकी वीडियो सुनकर अभी मैंने कोशिश की हल यहाँ सीरा जिसने तफसी कई कई एंगल से नहीं पढ़ी जी। तो वो कुरान पाक मैंने कई सौ दफा कहा है ना कुरान से पहले सीरा कुरान बाद में सीरा पहले क्योंकि सीरा आपके दिल के अंदर आपके तखयल के अंदर आपकी इमेजिनेशन के अंदर वो अरब की मट्टी की खुशबू लेके आती है कि उस उसका माहौल था क्या मामला थे क्या अमर सत्ता का मैं आपको वाक्य सुना दूँ ये जो वाक्य लिखा हुआ ना पाकिस्तान की टेक्स्ट बुक्स में कि उन्होंने अपनी बहन से सूरत सुनी तो उनका दिल पिघल गया और उन वो कुरान का अस असर था यह वाक्य आधा है ओके और समझे इस बात को उमर का इस्लाम असल में प्री डिटर्मिन कर किया गया है काफी पहले से इस वाक्य से बहुत पहले उनको पता अंदर इस्लाम दाखिल हो चुका है कब की और वो तभी पता चलेगा अब सीरा आप तफसील से पढ़ेंगे और मैं हरत उम्र के इस्लाम लाने की बात नहीं कर रहा हूं मैं मैं आपको कुरान पाक समझने की बात कर रहा हूँ याद रखिएगा और मिसाल मैं वो पकड़ा हूं जो कि आपने दिए और वो मिसाल इतनी पर्टिनेट है ना ताकि आपको पता चले अब उमर खताब खुद कहते हैं अब ये साइकोलॉजी समझने उमर बिन खताब की नफसियात समझने की कोशिश करें अरब की नफसियात समझने की कोशिश करें इस एंगल से देखते थे अब उम्र खताब कहते हैं कि मैं बहुत शराब पीता था इतना कि शायद ही अरब में कोई इतनी शराब पीता हो एक दिन मैं नीचे गया हूँ शराब पीने कतार में पब में शराब खाने में तो वो छुट्टी में बंद था कहते ये पहली दफा हुआ था इसका मतलब अभी नशे में नहीं थे कोई शराब नहीं पीती थी पीने गए थे अभी अभी किसी वजह से बता रहा अभी पूरी कहना होश में थे कहते मैंने जब ये देखा कि आज तो ये पापी बंद है तो मैं क्या करूं तो फिर मैंने कहा चल अल्लाह की तरफ से ये भी एक वाकया होना ही था तो क्यों ना मैं फिर जाके काबे में जाके थोड़ी इबादत ही कर लेता काबे में बुत पड़े हैं ना उस वक्त मुसलमान नहीं हुए अभी ठीक है बहुत पुराना वाक्य है रात का टाइम था काबे में कोई भी नहीं था अचानक हजबताब कहते मैंने देखा कि एक बंदा खड़ा हुआ है और इबादत कर रहा है कहते रात के वक्त कैसे तुम नहीं नजर आता तो के मैंने दूर से मैंने लिया कि तो है। और इस वक्तिया की तो सोचना शुरू हो गया कि ये, ये क्या पड़ता है मैंने मैंने सुनना ये जो लोग पागल हो जाते हैं इसको जादूगर कहते हैं इतना प्यार करते हैं मैं भी तो सुनू ये, ये, ये क्या है वरी तो पे ना लिहाफ जो था ना कावे का उस कावे के के पीछे कहते हैं, मैं छुपा लिया अपने आप को और सिरकता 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 मैं आप नबी असल्लाम के बिल्कुल सामने आ गया नबी इस्लाम को नहीं पता रात का टाइम है काबे के सामने नबी असलम नमाज पढ़े और उमर लिहाफ के पीछे आए खड़े और हरतुमर ने गौर सुनना शुरू कर दिया आपका आप सवाल याद रखिएगा आपने सवाल के पीछे कि कुरान पाक किस तरीके से असर करता है मैं और आप मुसलमान है ओके okay? हरतम अभी उस तक मुसलमान नहीं हुए इतना बड़ा मसला कि मैं मुसलमान होने के बावजूद भी कुरानी कुरानी समझ आता और खत्ताब कहते हैं मैंने सुनना शुरू कर दिया कि मोहम्मद क्या कह रहे हैं अल्लाह को पता है कि नीचे वाक्य क्या हो रहा है और नबी इस्लाम ने सुर हाका शुरू की उलमा इकनाम ने लिखा मधुबी साहब ने लिखा कि हाका उस वक्त नाजिल हुई है नाजिल होनी शुरू हुई नबी इस्लाम ने सुरहा शुरू कर दी तो असुमन ने कहा कि यार क्या रिदम है खुद लिखते हो कि क्या रिदम रिदम का मतलब है क्या मीटर है वीजान है इस पूरे के पूरे शेर का जो उन्होंने कहा कि ये शेर है तो कहते हैं यार ये तो वाकई लोग फिर इसीलिए फरिफ्त है मोहम्मद कि क्या शायर आदमी है और अल्लाह ताला की आयत आ गई किसी शक में रहना ये किसी शायर का कलाम नहीं है मैं पैराफ्रेज करूँ आयत को ताकि आपको आपकी नफसियात पे अमल कर सकूं मैं मतलब ये शायर का कलाम नहीं है आयद का तर्जुमा ऐसे नहीं मैं आपको पैराफ्रेज करता अब अल्लाह तलामर से बात कर रहे हैं ठीक है और तुमर एकदम कहते हैं शस्त्र रह गया कि ये इसको कैसे पता चला कि मेरे दिल में क्या बात आई मैंने बोली थोड़ी है मैंने तो कुछ बोला होता तो मैं कहता कि कान से सुन लिया है और मोहम्मद ने भी उसका जवाब दिया अगर अल्लाह तला की आयत नाजिल हो रही है और अल्लाह तला कह रहे हैं किसी शायर का कलाम नहीं तुम्हारे कहते, कहते मैं शौक में चला गया और अपने आप को जस्टिफाई करना शुरू हो गया कि नहीं ये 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 कैसे हो सकता है हर परम्यूटेशन रन की कहते मैंने हर चीज सोची कि कैसे मोहम्मद को पता चला और फिर कहते मैंने कहा इसका मतलब शायर नहीं है ये कहन है क्योंकि कहानों को पता होता है कि अंदर वसवसा क्या चलता डालते कैसे है। फिर अल्लाह तला ने आज हाँ नाजिल की के, मैं भी ही कर रहा हूं कि तू क्या सोच रहा है शायद कलाम था नहीं है शायद कलाम आप क्या तू सोच रहा है कि कहान का कलाम तो ये कहन का भी कलाम नहीं है भाई हज़ार कहते हैं कि जब ये वाक्य हुआ ना तो फिर मैं उस वक्त अपने होश खो बैठा था याद रखिएगा रखियेगा अजर शराब पीने निकले हुए याद रखना ठीक है अब इस्लाम नहीं आया अभी ठीक है अभी इस्लाम कबूल नहीं किया हुआ और अभी होश में है क्योंकि शराब खाना बंद है ठीक है और यह वाक्य जब हुआ तो कहते हैं कि मैंने क्या हमला करना था क्या नुकसान पहुंचाना था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फिर डर के वापस वापस सिरका और काबे के उल्टी के उल्टी तरफ आया लिहाफ पीछे से निकला और दौड़ लगा दी यह हजरत उमर खत्ताब का इस्लाम का असल में वाक्य ठीक है क्यों मैं कह रहा हूं असल में वाक्य है क्योंकि हजरत उमर ने खुद बताया है। अब पाकिस्तान के अंदर हजरत उमर के इस्लाम लाने का यह वाक्य पता क्यों नहीं लिखा जाता क्योंकि पाकिस्तान की नफसियात में ये जब शराब एक क्लब लिखा जाएगा ना तो वो कहेंगे कि नहीं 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 ये ना कर देना ये ना कर देना आवाम शराब पे तुल जाएगी इन इन लोकल यू नो शूदर कन्वर्टेड मुसलमानों की नफसियात काम ही ऐसे करती है अरब किस तरह खुल के बयान करता है अपना सामे तो खताब अपना ही वाक्य खुल के बयान कर रहे हैं और हमने वो छुपा दिया हुआ है हमने क्यों छुपाया हुआ है आपको पता है पैंतीस छत्तीस इस तरह के वजूहत हैं जो मैंने पूछी एक पाकिस्तान के टॉप आलिम से कि ये वाला वाक्य क्यों नहीं बताते उन्होंने बताया इसमें ये मसला हो सकता है इसमें यह मसला हो सकता है इसमें ये मसला है और मैंने कहा ये पैंतीस मसले साइड पर करें और जो असल ने मसला आपने कर दिया वो आपने बताया नहीं कि आपने अरब की नफसियात छुपा दी और पाकिस्तानी नफ्सियात में इस्लाम फिट करने की कोशिश की आपने सोचा ना सही आम आम बंदाज सोचता है कि सूरत सूरतहा पढ़ी उनकी बहन ने और अभी तक हम सोचते हैं कि हम पढ़ पढ़ के थक गए हमें क्यों नहीं समझा आप पूरा कॉन्टेक्स्ट बताएंगे तो पता चलेगा सूरत सूरतहा का असर कैसे होता है डरस्टैंड हमें खुद दूर करते हैं ये दो नंबर बाबे में इस्लाम से दूर नफसियात को छोड़ देते हैं हमें या इस्लाम जैसे भक्कर खुशाब में आया था जिस जगह की नफसियात जिस जगह की साइकोलॉजी वहां की कल्चरल साइकोलॉजी वो समझेंगे तो आपको बचलेगा चलेगा साहबा किस तरीके से एक मिशन के अंदर दाखिल हुआ पूरी दुनिया को फता करके चलेगी वो साइकोलॉजी ऑफ द अरेबियन कल्चर किस तरीके से हार्नेस की नबी इस्लाम ने पाकिस्तानी इसीलिए कब आज तक मूवमेंट कर देख लेना है छह दिन बाद क्या करेंगे लोग साइकोलॉजी के अंदर वीकनेस डालते हैं हम एक कंफ्यूज किस्म की साइकोलॉजी डालते हैं हर एक के अंदर फिर वो बंदों के खिलाफ तो हम कर लेंगे टोल लगाने में सास बहू को तो मार देगी नंद भाभी को तो मार देगी भाई भाई को तो बिजनेस बिजनेस पार्टनर को तो मार देगा मगर मुसलमान शैतान को निबे करेगा मुसलमान शैतान के खिलाफ लड़ाई नहीं करेगा मुसलमान गुनाह के खिलाफ लड़ाई नहीं करेगा मुसलमान निजाम के लिए लड़ाई नहीं करेगा बिकॉज साइकोलॉजिकल एंगल क्या दिया हमने उसको ज्यादा से ज्यादा क्या होगा मैंने अपनी नंद को पिछाड़ दिया मैंने अपनी सास को पिछाड़ दिया मैंने अपने दोस्तों को पिछाड़ दिया मैंने अपने बॉस को पिछाड़ दिया रिली ये ये यह तुम्हारी मुस्लिम आइडेंटिटी तभी तो तुम्हारे घर से बहने उठा के लेके अभी ठीक है तुम्हारे माओ को बहनों को भाइयों को बेटों को बेच दिया मुशरफ ने सोच तो नहीं सही क्यों हमने क्या किया यू नो व्हाट उसकी अच्छी चीज तो देखो आई एम सेइंग इज यू नीड टू फाइंड आउट वेयर द रूट ऑफ द प्रॉब्लम इज एंड द रूट ऑफ द प्रॉब्लम अकॉर्डिंग टू माई प्रोफेसर के नफ्सियात कैसे ठीक करनी है अकॉर्डिंग टू द अदर साइड इबलीस भी नफ्सियात पे हमला कर रहा है अल्लाह तला भी नफसियात को कह रहे हैं कंट्रोल इसको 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 करो करो चैनल हार्नेस पॉलिश करो हमें नफसियात मिलती है लोकलाइज्ड एक साबी फिट नहीं होता हमारी लोकल कल्चर साइकोलॉजी के अंदर इसलिए हमें साबी समझ नहीं आ सकता तो साबी नहीं समझ आएगा तो हमें कैसे पता चलेगा कुरान पाक का असर कैसे लेना आपको पता है पाकिस्तान में कुरान पाक को उमा इकनाम खुद मुंह से बोल रहे हैं कि सुकून की किताब है नींद आ जाएगी सोने के इस्तेमाल के सोने के दवाइये कुरान पढ़ते हैं तो सुकून आता है नींद आती है वरना दुनिया के गम सोने नहीं देते एनजायटी अटैक्स होते हैं आज ने पता क्या पढ़े तो जंग के दौरान क्या ने? आपने मालिक आप उसको तो उसको नहीं है क्या पढ़ना वो नींद के लिए पढ़ा तो ने कहा हदायत नहीं मिलेगी कुरान पाक नींद की दवाई नहीं है हदायत की दवाई है। साहबा को अरबी और उस नफ्सियात का पता था कि जिस नफ्सियात के बीच में कुरान उतरा था ना उसने लोगों की नफ्सियात थी ना बीच में कुरान पाक उतरा था पूरी तरीके से समझ आ गया था हमने यहाँ पे बस अरबी के एक एक के पीछे दस, दस नेकियां हैं। हर पाकिस्तानी को क्लास जाता है अच्छा तो कितने अमाल का अहकाम है पाक में ये किसी को नहीं पता कौन से अमाल जो है वो यू नो आर गोइंग टू डिटरमिन कि तुम दो में जाओगे जाओगे जाओ जो तुम करते हो नहीं ये भी नहीं पता मैं आपको फिर बताऊं ये जो एक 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 आयरनी देखें कि बंदा आयत अरबी में लिखा हुआ है कि ठीक है और वो पढ़ रहा है, खाली। ठीक है? और पढ़ता है मगर पढ़ता है खाली तो वो कितना बड़ा गुनाह करेगा आप पाकिस्तानी साइकोलॉजी के थ्रू सोचेंगे तो आपका चलेगा अल्लाह कह रहे खाली पढ़ना लेना सोचना मगर हमने नहीं सोचेंगे नहीं खाली पढ़ेंगे क्योंकि तो मुझे दस नेकियां चाहिए यार अब यारबुल आलमी मैं दस निकियों के लिए पढ़ा तू मुझे कह रहा है खुद इस आयत में लिखा हुआ है कि खाली पढ़ना नहीं सोची कि मैं क्या कह रहा हूं मगर मैंने सोचना नहीं मैंने खाली दस नकियां लेनी सो so ये किसी अशफाक अहमद का नॉवल होता ना या बानो कुछ तो मैं समझ सकता खैर है ये अल्लाह तला के कायत के बादशाह कायनात के मालिक की किताब है आई एट लाइटली अल्लाह तह रहे हैं सोच और मैं कह रहा हूं नहीं मैं खाली पढ़ूंगा सोचूंगा नहीं रट्टा मारूंगा ही सोचूंगा नहीं सोचें तो सही खुद सोचें कि कितनी बड़ी आयरनी है हमारे हमारे साथ ये जो की जाती है और हमें चूंकि दीन का मतलब मजहब में बताया जाता है तो पढ़ना भी तो बहुत अच्छी बात है बरकत है मजहब में तो बरकात ही इकट्ठी की जाती है दीन में कोई बरका नहीं इकट्ठी की जाती दीन में इंप्लीमेंटेशन होती है कामकाज किया जाता है दीन में लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है दीन मजहब अपने लिए इस्तेमाल किया जाता है सो so, गुना पाक जिस दिन आपको मैंने आपसे कहा ना एक दीनी नजर से देखेंगी मजहबी नजर से नहीं दीनी नजर से एक बादशाह की नजर से देखेंगे इस खातून ने दुनिया का जिम्मा लेना है आपका क्या नाम है सादिया साधिया, साधिया आपने दुनिया का जिम्मा लेना जब आपको पता चलेगा एक जिम्मेदारी के तौर पर एक चार्टर आया है तब आपको कुरान पाक का असर होगा बरकत बरकत खेलना है तो कुरान पाक का असर नहीं होना आपके ऊपर सही जरा होता तो हो जाता अब तक हो चुका होता ना हमारी पड़ नानी सकड़ नानी कक्कड़ नानी से शुरू होता किसी को तो बरकत का असर होता है ना किसी पे नहीं हुआ नायब में ही मरे सारे पाकिस्तानी इंडियंस हर घर में बदकारी निकली हर घर में कोई ना कोई फसाद निकला वजह है ना इसकी बिकॉज ये मोशन की किताब थी वर्ब था इस्लाम एक वर्ब है हमने उसको नाउन समझ लिया जिस दिन इस्लाम वर्ब पर चलेगा ना कि ये अमल है इस्लाम एक अमल का नाम है अमलियात है ये सारी की सारी कला तमाम तरह अमल करवाती है चलो कहां पर लगो फेल है सारे इस्लाम एक फेल है सॉरी मैंने अमल बोली जा रहा हूं इस्लाम एक इसम नहीं है फेल है हमें इस्लाम एक इसम के तौर पर पढ़ाया जाता है तो फिर कुरान पाक का असर नहीं होना जो है तुम्हार को इसमें नहीं नजर आया था और तुम्हारे फेल नजर आया था आप वो वाला वाक्य ही पढ़ लें पूरा पूरा पढ़ लेना जो उनकी बहन के साथ हुआ है तब आपको पता चलेगा कि फेल कैसे है कुरान पाक फेल मतलब फा फाइन लाम फेल अमल वर्ब किस तरीके से को बचा रही है कुरान पाक उसके सीने से लगा रही है और कह रही है तूने अभी तू नजस है तू नजस है हाथ ना लगा कुरान पाक को मारने आए हमें अपनी बहन को फेल ये होता है अमल करके दिखाया बहन ने कि कुछ कर दूंगी मार दे बेशक मैं नहीं ये छोड़ने वाली अमल कर रही है ये काट, ये काट तो नहीं छोड़ने वाली मैं पाकिस्तानी आंटी के मामला चेक करें कुरान पाक चूमती नहीं पाई जाती या अपने सर क्योंकि रखा होता बंद भी होना था कपड़े में लपेटा होना था उन्होंने और जान पर मारा रख ले रख ले कुरान रख ले मार दे मेरे बच्चे ना मारी बस मेरे बच्चे में मैं, मैं, मैं बच्चों के लिए आई हूं दुनिया में मेरे बच्चे छोड़ दे बाकी सब कुछ कर दे मेरा मेरा अगला भी काट ले बेशक ठीक है ये पाकिस्तानी आंटी ने करना था अमल देखें फेल देखें क्या होता है दिन तक कुर्बान मेरे बच्चे बच्चे बस इस्लाम क्या कहता है इस्लाम कहता है पूरी दुनिया के बच्चे बचा इसलिए खुला रहा है हर माँ को कहता है पूरी दुनिया के बच्चे बचाने आए आप अपने बच्चे नहीं बचाने आई दुनिया में आप अपने बच्चे बचाने इब्राह भी बचा लेते अपने बच्चे इब्राहिम ने तो छुरी फेर दी थी अपने बच्चे पे पूरी दुनिया का जिम्मा लेने आए हुसैन अली अकबर को ना लेके जाते साथ अली असर को ना लेके जाते साथ अपने बच्चे कुर्बान करने का नाम इस्लाम है याद रखिएगा कि भाई सही के पीछे कॉम्प्रोमाइज नहीं है सॉरी बच्चे जाते जाए जान जाते जाए बाप जाते जाए मां जाते जाए सही गलत पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे हम और मैं फिर बता रहा हूं जिस दिन ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना आपका उस दिन आपके घर में गजबा बदर खुल जाएगा वही ये मिल जाएगा लोगोंगर सिद्दीक और उस्मान गनी वाला भी, भी तालि को मिले हर बंदे का अपना अपना ट्रस्ट होता है बदर हर जगह खुलती है और हर जगह खुलती है एवरीबडी नो अमल की बात एक बार नीयत मान लेना कुरान एक इस्लाम एक फेल है एक वर्ब है इस समय नहीं है इस समय और फेल में फर्क होता है तो फिर करें पूजा पाठ ठीक है फिर क्या है? फिर तो बस नाम अल्लाह के आंटिया क्या करें पूरे पाकिस्तान की हर वजीर आजम ने हमारी ना, हर वो ना तस्वीर कर ना बेनजीर से इमरान खान तस्वीर करें इस्लाम मुसलमान हो तो तस्वीर होगी हाथ मुसलमान है तो फेल होना चाहिए हाथ में इसम क्यों आपके हाथ असर तब होगा जब तक इस्लाम एज एन एक्शन नहीं आएगा एंड यू नंडरस्टैंडिव उल्टा कर देना अपने बच्चे का बच्चे बचाने का नाम इस्लाम नहीं है सेल्फिश ना हो दुनिया के सारे बच्चे बचाने का नाम इस्लाम है ओके मेक श्योर यू अंडरस्टैंड